सो हेलो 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 गाइस, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल आदि कमेंट पर। मैं हूँ आदि। मुझे कई कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप क्लैश स्क्वाड रैंक में पिस्टल के साथ खेलो। तो आज मैं वो चैलेंज पूरा करने वाला हूँ। चलो अब हम अपने दोस्तों को बुलाते हैं। अटैक अटैक अटैक। ये एंड ऑफ कॉल। कल भी मैंने आपसे मुलाकात करवाई थी। ये अंश या अब तक नूब है, और एक और हमारे दोस्त है श्रेय। हम उनको चेक करते हैं वो क्यों नहीं आ रहे। दोस्तों अनफॉर्चुनेटली अंश का नेटवर्क चला गया था और शायद वो आ चुके हैं हमारे बीच। तो मैंने अपने दोनों दोस्तों को भेज दिया है। ये पता नहीं रौनक कौन है। सब हम अपने दोस्त श्रेय को लेंगे। अटैक। गाइस, ये है श्रेय। ये भी हमारा फ्रेंड है और अर्नव कॉल का भाई। अब हम अपना गेम स्टार्ट करने वाले हैं। होप यू लाइक इट। तो गाइस, ये है अंश। और आज मैं आपको अच्छे से बता रहा हूँ कि इनका नेटवर्क नहीं जाएगा, और चला गया तो हमारी अगली वीडियोस में नहीं आएगा। दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। दोस्तों अब हमारा स्टार्ट हो चुका है। ये ले लिया हमने पिस्टल। हम हम तीनों पिस्टल में से एक पिस्टल लेंगे। गाइस हम अभी सीधा भागते हैं। दोस्तों ये अंश, हमारे साथ एक और प्लेयर है अंश। आप शायद जानते होंगे, लेकिन बेचारे का नेटवर्क वापस चला गया। हम उनको अब अगली वीडियो में नहीं रखेंगे। और दोस्तों फट से मार मैंने। रिवाइव रिवाइव। गाइस आप देख सकते हैं मैं हार चुका हूँ, लेकिन मैं अपने दोस्त को जीतने दूंगा। इसके लिए श्रेय पीछे पीछे पीछे। और दोस्तों हमारे साथ अंश फिर जुड़ चुका है। तो आज का चैलेंज है पिस्टल चैलेंज। तो हम एक पिस्टल ही ले रहे हैं अब। और और इस गन का नाम है दोस्तों डेजर्ट ईगल। और अब चलते हैं हम शिप की तरफ। और दोस्तों अगर कुछ हुआ या गेम या अकेले मैच से यही रहा कि हम हारते रहे, तो अनफॉर्चुनेटली हमें एक दूसरी गन भी लेनी होगी। तो दोस्तों अब हम अपना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जरूर एक प्लेयर ऊपर आएगा। दोस्तों मुझे लगता है दोस्तों के प्लेयर्स नीचे होंगे। बोरा बोरा गया। खरगोश गया। खरगोश गया। दोस्तों खरगोश गया। ओ मैं पिटा। अर्नब हेल्प मी। अर्नब हेल्प मी। अर्नब हेल्प मी। श्रेय श्रेय मैं तो बचाऊं। तो दोस्तों हमारे पिस्टल का बहुत गलत रहा है। अब हमें पिस्टल के अलावा भी कुछ गन खरीदनी होगी। मतलब पिस्टल तो खरीदेंगे ही, उसके साथ एक और गन खरीद रहे हैं। तो हम पिस्टल के साथ कोई और खेल रहे हैं। दोस्तों हम उसको मार चुके हैं। अब आपको सब्सक्राइब देना होगा। अब हम एक और गन खरीदेंगे जिसका नाम है एसकेएस। तो हम एसकेएस भी खरीद चुके हैं। एक ये भी खरीद चुके हैं। एक हेलमेट भी खरीद चुके हैं।
दोस्तों पिछला मैच जीत चुके थे, कोई डिस्कनेक्ट हो गया था इसलिए मैं आपको वीडियो नहीं दिखा पाया वो। ओ शिट शिट शिट, मैं नीचे गिर गया। शिट यार, मैं नीचे गिर रहा हूँ। मैं चल पड़ा, मैं चल पड़ा, मैं चल पड़ा, उधर की तरफ चल पड़ा। वो बंदा, दोस्तों पीछे से एक बंदा मार रहा है, दोस्तों पीछे बंदा। ओए अर्नब, तेरा बंदा खरगोश वो रहा, मुझे दिख गया, मुझे दिख गया, ये रहा खरगोश, ये रहा, ये रहा खरगोश। कहाँ है बे खरगोश, कहाँ है? वो रहा, वो भाग रहा खरगोश, खरगोश वो भाग रहा। हेल्प मी, हेल्प मी, हेल्प करो, हेल्प, हेल्प करो मेरी, अर्नब हेल्प। तो सॉरी गाइस, आपको ये देखने पड़ रहा है कि आपका यूट्यूबर खुद दूसरों की हेल्प मांग रहा है, तो इसके लिए सॉरी। सो मेक मशरूम, दो मशरूम। तो दोस्तों हमारा था पिस्टल चैलेंज, तो अब हमने अपनी पिस्टल वापस निकाल लिया। ओ ऊपर आ रहे बंदे, बंदे ऊपर आ रहे हैं। हम नहीं आ सकते। अर्नब कहाँ है? बता दूंगी यार, नहीं ये तो गलत बात है, सही कभी कर रही कभी नहीं कर रही। भाई किसी के पास एक्स्ट्रा मेड किट है? किसी के पास एक्स्ट्रा मेड किट? ये क्या मतलब है? हमें और दिन घूमने जाते हैं, हम घूमने वाले को इस चक्कर में। चलो दोस्तों, हम अपनी वीडियो वापस स्टार्ट कर रहे हैं। हाँ तो हम पहुंच चुके हैं, अब हम जा रहे हैं। दोस्तों बस हमें एक मैच जीतना है, फिर हम जीत जाएंगे पूरा मैच। मेरा पिस्टल चैलेंज हम पूरा करेंगे, अब मैं पिस्टल से ही मारूंगा बस।
सो इसी के साथ गाइस हम जीत चुके हैं, लेकिन हमारा पिस्टल चैलेंज कंप्लीट नहीं हो पाया। होप यू लाइक इट एंड आई विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय।